बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ यास्मीन। वेलकम करती हूँ आप सबको मेरे चैनल कुक विद लव एवरीडे में। आज की रेसिपी जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो इस मौसम के लिहाज से और सर्दियों के लिहाज से बहुत ही फ़ायदेमंद है। हम आज कहवा बनाएंगे। जब भी मौसम चेंज होता है तो काफ़ी लोग बीमार हो जाते हैं, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम बहुत सारे लोगों को होता है। तो बजाय इसके कि आप जो है वो मेडिसिन लें, उससे बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। तो बेहतर है कि आप कहवा बना के इस्तेमाल करें। तो आज हम वही बनाने वाले हैं, बहुत ही जल्दी बनता है। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक पैन ले लिया, 2 कप मैं इसमें पानी शामिल करूँगी। अब पानी को हम थोड़ा गर्म होने देंगे। जैसे ही पानी गर्म हो जाए, आधा टेबल स्पून मैंने सौंफ लिए, उसमें मैं ऐड करूँगी। 4 अदद मैंने लौंग लिए हैं। 1 अदद दालचीनी का टुकड़ा। 4 अदद मैंने काली मिर्चें ली हैं, साबुत डाली है मैंने ये वाली। बड़ी इलायची जो होती है ब्लैक वाली, वो मैंने 2 अदद ली है, उसको ओपन कर लें, वो मैं इसमें शामिल करूँगी। सब्ज़ इलायची लिए मैंने 3 लिए हैं यहाँ पे, उनको भी आपने ऑन करके वो इसके अंदर डाल दें। पुदीने के पत्ते लिए मैंने यहाँ पे 15 से 20 अदद आप ले लें, या 10 से 15 आप ले लें, वो आप इसमें शामिल कर दें। अब आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दें और मीडियम टू लो फ्लेम पे आप इसको 10 से 15 मिनट मैं इसको पकाऊंगी। 10 मिनट हो चुके हैं, मैं चूल्हा बंद कर दूंगी। 1.5 टेबल स्पून मैं इसमें शहद शामिल करूंगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। कहवा हमारा तैयार हो चुका है। फ्यू ड्रॉप्स में इसमें लेमन जूस के ऐड करूँगी। आई होप आपको मेरी आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें। नेक्स्ट टाइम फिर किसी नई वीडियो के साथ दोबारा मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।